फ्रेंड्स, अब आपको परी कुछ साउंड्स निकाल के दिखाएगी। परी बताओ, अनाया अब आपको साउंड्स निकाल के दिखाएगी। अनाया, सबसे पहले आप कौवे की आवाज़ निकाल के दिखाओ। कौवा कैसे करता है? अच्छा, और डॉगी कैसे करता है? और कैट कैसे करती है? म्याऊ। और परी कैसे रोती है? परी परी कैसे रोती है? वेरी गुड। क्लैपिंग करो अपने लिए, क्लैपिंग। फ्रेंड्स, आप सब भी परी के लिए क्लैपिंग करना, अनाया के लिए। एंड टेल मी प्लीज़ थ्रू योर कमेंट दैट डू यू लाइक हर activity, this activity. She is now 17, just going to be 17 months old in just 16 days. Thank you so much for watching Anaya's video.